हेलो गाइस, दिस इज़ माय सन कार्तिक। ही इज़ जस्ट 7 years old। आप देख सकते हो इसके हाथ में एक रूबिक्स क्यूब है जो कार्तिक सॉल्व करेगा। यहाँ पे हमारे पास स्टॉप वॉच है। देखते हैं कितना टाइम लगता है कार्तिक को ये सॉल्व करने में। कार्तिक, आर यू रेडी? तो स्टार्ट करते हैं। 1 2 3 स्टार्ट। एक लेयर सॉल्व हो गई है लगभग 25 सेकंड्स में। सेकंड लेयर भी सॉल्व हो गई है लगभग 48 सेकंड्स में। लेट्स सी कितनी देर में कंप्लीट होता है। और आप देख सकते हो ये सॉल्व हो चुका है क्यूब। और यहाँ पे टाइमिंग आई है 1 मिनट 24 सेकेंड, विच इज़ वेरी गुड। सो थैंक यू गाइज फॉर वॉचिंग दिस।